प्यारों उम्मीद करते हैं आप सब भाई दोस्त खैरियत से। अल्हम्दुलिल्लाह ये 3 बकरे कारगो ये जा रहे हैं मंडी बहाउद्दीन कासिम भाई के पास। दोस्तों उस भाई की बड़ी मेहरबानी थी, उसने ऑनलाइन जो सारी पेमेंट करवा दी। काफ़ी सारे तो ये भी कहते हैं आपको पैसे भेजे, माल आता नहीं आता। अल्हम्दुलिल्लाह से अभी गाड़ी भी आ गई, अभी एक एक लोड करते हैं। हाँ कासिम भाई ये चेक कर लें, ये 3 बकरे आपने जो खुद भाई ना ओमान में रहे तो ओमान से ऑनलाइन सारी पेमेंट करवा दी। अभी अल्हम्दुलिल्लाह से नीचे पलाली वगैरह भी डलवा दी अल्हम्दुलिल्लाह से। अभी आपको एक एक करके लोड करवाते हैं, ठीक है भाई। एक एक कर एक नंबर ये शेरा फ्रेंड वाला जा रहा है, ठीक है भाई। ये चेक कर लो आराम से लोड, नीचे पलाली वगैरह ताकि ठंड वगैरह ना लगे। और 2 नंबर ये जा रहा है जो आपने बाद में लिया तो मुझसे नंबर 2, ठीक हो गया भाई। कासिम भाई चेक कर। और एक राजनपुरी गुलाबी वाला है, वहाँ भी आपको गाड़ी का नंबर दिखाता हूँ। उस भाई की बड़ी मेहरबानी थी, उसने जो सारी पेमेंट ऑनलाइन ही करवा दी बाएतमाद के साथ अल्हम्दुलिल्लाह से। खुद भाई ना ओमान में रहते, दुआ करना दोस्तों अल्लाह पाक भाई के नसीब करे। आपको अभी गाड़ी का नंबर भी दिखा देता हूँ। हाँ कासिम भाई ये गाड़ी का नंबर है और ये मंडी पर। ओके दोस्तों अल्लाह।